अरे ये मुझे क्या हो रहा है? मुझे तो चक्कर आ रहा है। अरे मैडम मैडम आपको क्या हो गया? अरे मैडम उठिए। अरे यार लगता है मैडम बेहोश हो गई है, दवाई देना पड़ेगा। अरे मैडम ये दवाई खा लीजिए और आप उठिए जल्दी से। अब आप ठीक है मैडम। अरे हाँ, आज तुमने मेरी जान बचाई। ये लो, कुछ पैसे तुम्हारी काम आएगी। अरे नहीं मैडम, ये सब मैंने पैसे के लिए नहीं किया, ये मेरा कर्तव्य था। अरे लड़की, तुम तो सच में बहुत ईमानदार हो। अरे आज तो सबको पैसा देना है, ऐसा करता हूँ इस गरीब को थोड़ा कम पैसा दे देता हूँ। अरे लड़की, तुम्हें तो इस महीने सिर्फ 5,000 रुपया ही मिलेगा। ये लो तुम्हारा सैलरी। थैंक यू मैनेजर सर। हाँ ठीक है, अब चलो यहाँ साइन कर दो। सलहट सर, आपने बुलाया? हाँ, तुमने आज अच्छा काम नहीं किया। इस गरीब को सिर्फ 5,000 रुपया दिया, बल्कि इसका सैलरी तो 10,000 रुपए था। तुमने बिल्कुल अच्छा नहीं किया। तुम यहाँ से निकल जाओ। तुम्हें क्या लगा था ये गरीब, इसके साथ तुम कुछ भी करोगे? आज से तुम्हारी इस कंपनी में कोई जगह नहीं। निकल जाए।